सीरियसली इतना मोटा टायर है इसका, क्या बोलूँ, इतना मोटा टायर है। और तो हेलो गाइस, वेलकम टू मोटो महल यूट्यूब चैनल। तो मेरा नाम है अभिषेक और मैं आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो गाइस, आज तक तो मैंने आप सभी को एक लोअर सीसी का मॉडिफिकेशन दिखाया था और एक आधी ऐसे वीडियो होंगे जो हायर सीसी सेगमेंट के बाइक में है। सो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक मॉडिफिकेशन जो कि मॉडिफिकेशन किया गया है ट्रायम्फ की स्ट्रीट ट्रिपल पे। और आप इस बाइक का लुक देख सकते हैं किस तरीके से इस बाइक को एक ऑलरेडी एक ब्यूटीफुल बाइक थी, उसके बाद भी इसमें जो चेंजेस किया गया है उसके बाद इस बाइक का जो लुक आ रहा है बहुत ही खूबसूरत आ रहा है। सो अभी मैं आपको इसका एक बैकग्राउंड दिखाता हूँ कि पूरी बाइक दिखती कैसी है। ये थी आपकी मॉडिफाइड ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल और मैं अभी आपको इसका सारा डिटेल्स दूंगा, पूरे डिटेल में बताऊंगा कि एक्जैक्टली इस बाइक में चेंजेस क्या किया हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये बाइक पूरी से मॉडिफाइड नहीं हुई है, मतलब इसमें कुछ चीज़ें चेंजेस की है। तो जो सबसे पहला चेंज है वो है इसका डबल टिन का कलर टोन। यहाँ पे देख सकते हैं कि साइड में यहाँ पे व्हाइट कलर है और बीच में जो स्ट्रिप दी है वो पूरी गोल्डन कलर की दी है। आप इसका ग्लिटर्स देख सकते हैं, थोड़ा पास आके दिखाएंगे तो आपको पता चलेगा किस तरह शाइन मारता है। सो जिसका पेंट क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। आप देख सकते हैं सेम टू सेम अगर आप फ्रंट पोर्शन में भी ध्यान देंगे तो फ्रंट पोर्शन में जो हेडलाइट वाला पोर्शन की साइड में ये आपको गोल्डन कलर का दिया गया है। इवन इसके फोक्स का जो कलर है वो गोल्डन कलर है। अगर आप रियर सेक्शन में जाएंगे तो रियर सेक्शन में आपको मैं और चीज़ दिखाता हूँ कि रियर सेक्शन में कैसे कैसे चेंजेस है। तो जैसे कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी गोल्डन का पूरा पैटर्न दिया हुआ है। इस जगह को भी गोल्ड पैटर्न में पेंट किया है। इवन इस साइड में भी आपको गोल्ड कलर का पेंट किया गया है। मतलब इस बाइक को पूरी तरह से एक गोल्ड और वाइट कलर का फिनिशिंग दिया है। जैसे आप देख सकते हैं फ्रंट से देखेंगे, रियर में भी देखेंगे तो गोल्ड एंड वाइट कलर के यहाँ पे कलर टोन फिनिशिंग यहाँ पे देखने मिल रहा है। अगर आप फ्रंट पोर्शन में आएंगे तो फ्रंट पोर्शन में आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर इसका जो फ्रंट पोर्शन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यूजुअली आप सबने देखा होगा कि जो ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल की हेडलाइट है वो बहुत ही अलग टाइप की हेडलाइट, पर यहाँ पे हमने उसको रिमूव करके एक सुपर मोटो स्टाइल का हेडलाइट लगाया। जैसे कि देख सकते हैं बीच में आपको ये एलईडी की लाइट्स देखने मिल रही है, उसका प्लेसमेंट करके ये पूरा पैनल यहाँ पे बनाया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखने वाला है और इसका जो बाइक का जो लुक आ रहा है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आ रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आगे से एक फ्यूचरिस्टिक बाइक जैसे होता है ना, फ्यूचर वाली बाइक बहुत सारे आपने देखे होंगे, बहुत सारे मूवीज़ में भी देखे होंगे, उस तरह का यहाँ पे लुक फ्रंट में आपको देखने मिल रहा है। तो जैसे मैंने बताया इसके जो फोक्स भी है, ये फोक्स को भी यहाँ पे गोल्डन टोन में यहाँ पे फिनिशिंग किया गया। जैसे देख सकते हैं हेडलाइट का जो कलर है और फोक्स का कलर है वो दोनों ही सेम टू सेम कलर है। उसके बाद अगर आप ध्यान देंगे इसके एलईडी इंडिकेटर्स जो कि यहाँ पे प्लेस है, मैं इसको जला के दिखाता हूँ। सो यूजुअली जो एलईडी इंडिकेटर्स होते हैं वो हेडलाइट के बगल में थे, पर वहाँ से इसको रिमूव करके इस जगह पर प्लेस किया गया जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इस बाइक का जो ओवरऑल लुक आ रहा है काफ़ी ज़्यादा एनहांस कर रहा है। यहाँ पे यूजुअली आपको ये इंडिकेटर्स हेडलाइट के यहाँ पे देखने मिलते हैं, पर उसका जो प्लेसमेंट है ये दोनों तरफ रिमूव करके हमने साइड में लगाया। इस तरफ में भी देखेंगे कि यहाँ पे भी इस साइड में ही ये लगा हुआ है। अब आते हैं इसके लाइट के बारे में कि इसका लाइट की फंक्शनलिटी क्या है। जैसे अभी मैं आपको इसका बाइक का हेडलाइट दिखाता हूँ। जैसे मैंने बताया कि इसका हेडलाइट काफ़ी ज़्यादा कूल है। तो अभी आप देख सकते हैं इसका लो भी चल रहा है यहाँ पे हेडलाइट का, और मैं अभी इसको हाई भी दिखाता हूँ। तो इस तरीके से ये काम करता है इसका हेडलाइट, ये लो भी मोड या हाई भी, तो काफ़ी ज़्यादा कूल है। अब आते हैं इसके हैंडल बार के ऊपर। तो जैसे मैंने बताया कि इसका जो हैंडल बार है काफ़ी ज़्यादा कूल है। आपको मैं दिखाता हूँ, एकदम क्लोज शॉट दिखाता हूँ कि इसका जो यूजुअली आपके ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल का जो हैंडल बार देखा है काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है और काफ़ी ज़्यादा एक अलग पोजीशन में आपको बैठना पड़ता है। पर यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं इसका जो हैंडल बार का पोजीशन है काफ़ी ज़्यादा ऊंचा है।
तो यहाँ पे हमने हैंडल बार रेजर लगाए हुए हैं ताकि आपको एक प्रॉपर एक लिफ्ट पोर्शन मिले और आपको राइड करते टाइम गाड़ी का जो मतलब पेन होता है वो पेन नहीं हो, क्योंकि यहाँ पे हमने हैंडल बार रेजर लगाया है। साथ ही साथ अगर आप हैंडल बार में देखेंगे तो यहाँ पे हमने आफ्टर मार्केट की साइड मिरर्स भी लगाए जो कि इन्वर्टेड है, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल है। सो ये यहाँ पोजीशन में भी और इस पोजीशन में दोनों जगह लगा हुआ, और जो फ्रंट से इसका लुक आता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। फिर आप इधर से आके देखेंगे तो इधर से भी जो लुक आ रहा है काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ रहा है। आपको मैं इस तरह से लुक दिखाता हूँ, इसके जो साइड मिरर का जो लुक आ रहा है वो कितना ब्यूटीफुल आ रहा है। देख सकते हैं कितने छोटे छोटे से हैं लेकिन दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। सारी ज़्यादा अगर आप इसमें देखेंगे इसका जो लीवर्स, तो यहाँ पे एडजस्टेबल लीवर्स है ट्रैम के, जो कि आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। या जैसे जैसे ये पूरे आफ्टर मार्केट के एडजस्टेबल लीवर्स हैं, इसको आप अपने अकॉर्डिंग सेटिंग करके इसको एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब जिस कंडीशन में भी आपको चलाना है, जैसा भी आपको फीजिबल लगता है उस कंडीशन में यहाँ पे आप लगा सकते हैं। अब आते हैं इस बाइक के लोअर पोर्शन में। तो जैसे मैंने बताया कि इसमें एक अलग से फॉग लाइट भी यहाँ पे लगाए हुए हैं, एलईडी की फॉग लाइट है। ये आपको कॉर्नरिंग करते टाइम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसका जो लाइट है वो काफ़ी ज़्यादा फोकस मारता है रोड पे। सो ये भी बहुत ज़्यादा एक हेल्पफुल फीचर इस बाइक में लगाया गया है। ये हेडलाइट आपको दोनों तरफ पे लगाया गया है, इस तरफ पे भी लगाया है और दोनों तरफ पे लगाया है। इसके कारण जो बाइक का एक लुक भी आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर आप दूर से देखेंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ, उसके दूर से पीछे से अगर आप लुक देखेंगे तो कितना ज़्यादा अच्छा लुक आ रहा है। देख सकते हैं ये दोनों हेडलाइट का जो लुक आ रहा है तो बहुत ही खूबसूरत से इस बाइक में लग रहा है। अब आते हैं इसके हैंडल बार के पोर्शन। जैसे मैंने बताया कि इसका जो हैंडल बार है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रेस किया। मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ कि किस तरीके से लगता है इसका हैंडल बार। सो जो अभी पोर्शन आ रहा है यूजुअली कितना ज़्यादा स्ट्रेट आ रहा है। सो आप अगर लॉन्ग ड्राइव करते हैं तो आपको थोड़ा बहुत पेन इसमें नहीं होने वाले, क्योंकि इसका जो पोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा आपको रिलैक्स पोर्शन में किया गया है। तो आप इसमें प्रॉपर लीन भी कर सकते हैं। अगर आपको स्ट्रेट बैठ के लाएँ तो आप बहुत आराम से चला सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब आते हैं इसके रियर पोर्शन में। तो सबसे पहले तो इसका जो आप टायर का साइज़ देखिए, तो जो टायर का साइज़ है कितना ज़्यादा मोटा है। सीरियसली इतना मोटा टायर है इसका, क्या बोलूँ, इतना मोटा टायर है। और यूजुअली आपने यहाँ पे जो इसका नंबर प्लेट होल्डर होता है वो यहाँ पे पूरी तरह से रिमूव करके यहाँ पे एक छोटी सी प्लेट टाइडी लगाई है जो कस्टमाइज़ बनाई गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो मेन जो नंबर प्लेट है वो अब हेडलाइट टेल लैम्प के नीचे लगाया गया। और साथ ही साथ अगर आप उसका एलईडी इंडिकेटर्स देखेंगे तो यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर है। मैं आपको एलईडी इंडिकेटर जला के दिखाता हूँ किस तरीके से एलईडी इंडिकेटर चलता है। और आप पीछे से एक बार लुक देखिएगा बैठ के, अगर आप लुक देखेंगे पीछे का रियर का जो लुक आ रहा है वो बहुत ही अल्टीमेट लुक आ रहा है, क्योंकि बाइक का जो टायर और इसके बीच में गैप है वो काफ़ी ज़्यादा है। और इतना बड़ा थिक टायर जो इस बाइक में दिया है बहुत ही है। अब आते हैं इसके मेन हाईलाइट पे, इसका एग्जॉस्ट सिस्टम, जो कि आप देखे होंगे बहुत ही यूनिक है। क्योंकि यहाँ पे 3 पाइप्स दिख रही हैं आपको एग्जॉस्ट की। 3 पाइप से एक्चुअली 3 सिलेंडर बाइक है तो यहाँ पे 3 पाइप्स का यूज़ किया गया एग्जॉस्ट के लिए। और इसका जो साउंड है वो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला। मैं अभी आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। आई होप आप सभी को इसका एग्जॉस्ट भी पसंद आया होगा। अगर इसका एग्जॉस्ट साउंड पसंद है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। सो गाइस ये थी हमारी मॉडिफाइड ट्रायम्फ की स्ट्रीट ट्रिपल, और इसको मॉडिफाई किया फुल थ्रॉटल कस्टम से। और अगर आपको कोई भी कम सीसी वाली बाइक मॉडिफाई करनी है या हाई सीसी वाली बाइक मॉडिफाई करनी है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं अपनी कांटेक्ट डिटेल्स अपनी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और अगर आप किसी मॉडिफाई कराएं तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी और ये एक ब्यूटीफुल ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल आप सभी लोगों को पसंद किया होगा। अगर ये गाइस वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और प्लीज़ आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि कैसी लग रही है आपको ये मॉडिफाइड ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल। आई होप करता हूँ आप सभी को पसंद किया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।